your fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. फिर से आते हैं एक नए वीडियो में। तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आते हैं एक नए वीडियो में। तो आप फर्स्ट आपको फ़ोन रिंगटोन चेंज करना है तो बेस्ट रिंगटोन चाहिए तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना, बेल का घंटा दबाना मत भूलें क्योंकि नोटिफिकेशन हमारे पास तक पहुंचने के लिए बहुत मुश्किल होता है। तो फ्रेंड आपको फर्स्ट कुछ नहीं करना है एंड आपको अपने सेटिंग्स को ढूंढ लेना है। जैसे मैंने सेटिंग्स को ढूंढ लिया एंड स्क्रॉल कर देना है बिना कोई टाइम वेस्ट करे। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये साउंड नोटिफिकेशन बटन दिख रहा होगा इस तरह से। तो आपको इस पर क्लिक करूँगा तो कोई फ़र्क नहीं आएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना होता है। तो जैसे आप क्लिक करते हो एंड फ़ोन रिंगटोन बटन आपको दिख रहा होगा। फ़ोन रिंगटोन इसे ढूंढने के लिए मैंने 5 दिन लग गए इसे ढूंढने के लिए। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस तरह यहाँ पे हो तो इसे ऐसा ऊपर ऊपर की तरफ खींचना है। उसके बाद आपको मोर रिंगटोन्स बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे कोई गाना चूज़ करना है, जैसे मेरे तरह मैं आपको गाना सुना देता हूँ एंड आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स उसके बाद आपको कोई कुछ भी नहीं करना है एंड ओके बटन क्लिक करना है। ये ट्रिक आपको वर्क नहीं करेगी तो आपको अपना फ़ोन को स्विच ऑफ करके फिर से एक बार ट्राई करना है। उसके बाद आपको ये ट्रिक वर्क करेगी, मैं देता हूँ ये गारंटी है। कोई ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। जैसे जज वैसे कोई भी ट्रिक्स आपको, कोई भी चीज़ आपको वर्क करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको ये बहुत इजी ट्रिक है। ये कोई भी आज तक सेटिंग्स में जाके किसने भी आपको नहीं बताया होगा। तो पसंद है तो लाइक एंड शेयर कर देना मत भूलना। तो अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, फिर से आते एक नई वीडियो।